বর্ধমান দুর্গাপুর লোকসভা কেন্দ্র থেকে বিপুল ভোটে জয়ী হওয়ার পর বৃহস্পতিবার সর্বমঙ্গলা মন্দিরে পুজো দিলেন তৃণমূল প্রার্থী কীর্তি আজাদ তার প্রতিদ্বন্দ্বী বিজেপি প্রার্থী দিলীপ ঘোষকে পরাজিত করেন তিনি এদিন তিনি বর্ধমানবাসীর মঙ্গল কামনায় শহর বর্ধমানের সর্বমঙ্গলা মন্দিরে পুজো দেওয়ার পরে সাংবাদিকদের মুখোমুখি হয়ে বলেন আমার সর্বপ্রথম কাজ হবে আমাদের যে হকের টাকা কেন্দ্র সরকার আটকে রেখেছে সেটা আদায় করা दीदी ये केवल आशीर्वाद लेने आए थे वो तो आशीर्वाद मनोकामना तो पूरा हुआ तो माँ के पास आए हैं बार बार आते रहेंगे उनसे आशीर्वाद लेते रहेंगे की शक्ति देते रहूँगे दे हम लोगों के लिए काम करते रहें उनका सेवक बनकर है जब बीजेपी लोग हार चुका है तो इनका आपस में लड़ाई है दिलीप घोष बोला कि यहाँ पर ही बीजेपी का दो तीन अलग अलग भाग बना हुआ है अलग अलग ग्रुप है उसी ग्रुप में से वह लोग अपने आप को मार रहा है अरे इलेक्शन के समय जिस दिन वोटिंग था उस दिन तो हमारे तृणमूल के कर्मियों को सिर घायल किया था दिलीप घोष का लोग और उसको प्रेस में चला दिया कि तृणमूल का लोग गड़बड़ी किया पहले मंतेश्वर में किया उसके बाद यहाँ कॉफी बारान में आकर के यहाँ पर एक छोटा बच्चा के माथा फाड़ा और फिर एक माँ थी उनका माथा भागा जिस तरीके से वो हरकत किया हमारा तृणमूल का कोई भी कर्मी नहीं किया है ये बीजेपी वाला आपस में लड़ रहा है इस कारण से एक दूसरे को मार रहा है और नाम तृणमूल का लगा रहा है।